ओम श्री भैरवाय नमः। सभी के लिए मंगल कामना के साथ मैं कृष्ण गोपाल पांडे आपका स्वागत करता हूं। आज का विषय है श्री बटुक भैरव के 108 नामों के स्तोत्र के लाभ और महत्व। यदि आप इसके बारे में पढ़ना चाहें तो डिस्क्रिप्शन में पढ़ सकते हैं। श्री बटुक भैरव अष्टोत्तर शतनाम स्तोत्र अर्थात बटुक भैरव के 108 नाम वाले स्तोत्र का बहुत बड़ा महत्व है। यह स्तोत्र आपूधारक के नाम से भी प्रसिद्ध है। आस्तिक लोगों का विश्वास है कि इस स्तोत्र का पाठ करने से सभी प्रकार की आपदाओं से मुक्ति मिलती है। साथ ही पाठ करने वाला कल्याण का भागी होता है, उसकी मनोकामना पूर्ण होती है, भाग्योदय होता है, नकारात्मक शक्तियां दूर होती हैं और दुखों से छुटकारा मिलता है। पार्वती और भगवान शंकर के बीच हुए इस संवाद से भी श्री बटुक भैरव के इस आपूधारक स्तोत्र का महात्म्य ज्ञात होता है। यह संवाद इस प्रकार है। एक बार मेरु पृष्ठ पर सुखपूर्वक विराजमान जगत गुरु देवदेव परमेश्वर शंकर से पार्वती जी ने पूछा, हे सब धर्मों के जानने वाले भगवान, आपने कल्प वृक्ष स्वरूप भैरव का वर्णन किया है। इनके सहस्त्र, अयुत और अर्बुद संख्या में नाम हैं। आप उन नामों को बताइए जिनका पाठ करके मनुष्य सब दुखों से छुटकारा पाकर अपनी सभी मनोकामनाओं और सफलता को प्राप्त करते हैं। इस पर भगवान शंकर ने कहा, हे देवी सुनो, मैं आपूधारक महात्मा भैरव के उत्तम 108 नामों के बारे में बताता हूँ। जो नाम सभी पापों को दूर करने वाले, पुण्यदायक, सभी आपत्तियों के विनाशक, समस्त कामनाओं को पूर्ण करने वाले, साधकों को सुखी बनाने वाले, कल्याणकारी, सभी उपद्रवों के नाशक, आयुष्यकर, पुष्टिकारक, लक्ष्मीदाता और यशस्वी बनाने वाले हैं। ये प्रभावशाली 108 नाम ही श्री बटुक भैरव स्तोत्र में समाविष्ट हैं। अतः इस स्तोत्र का पाठ करने वाले व्यक्ति के सभी अभिष्ट सिद्ध हो जाते हैं, सभी प्रकार के भय दूर हो जाते हैं और सभी कष्टों का विनाश हो जाता है। 1 वर्ष तक नियमित रूप से पाठ करने से दुर्लभ इष्ट सिद्धि प्राप्त होती है। इसके साथ ही बटुक भैरव के 108 नामों के लाभ का विवरण समाप्त हुआ।